हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको 46 पीस टूल सेट दिखा रहा हूँ फॉर होम एंड ऑटो। और इधर आपको 46 टूल सेट के नाम दिए हुए हैं, पॉज करके पढ़ सकते हो। ये बॉक्स है, ऐसा कुछ रहता है। बॉक्स की क्वालिटी अच्छी है और जैसे आप बॉक्स ओपन करेंगे आपको 46 पीस टूल सेट दिख जाएंगे जो कि लिस्ट में दिए गए थे। और इसके अंदर कुछ बिट सॉकेट्स रहते हैं, हैक सॉकेट रहते हैं जो कि 4 mm से लेकर 14 mm तक है। और ये रैचेट हैंडल है जो कि बहुत ही अच्छा है, क्वालिटी इसकी बहुत ही अच्छी है। और उसके साथ एक्सटेंशन बार और फ्लेक्सिबल एक्सटेंशन बार भी है। और ये रहा फ्लेक्सिबल एक्सटेंशन बार जो कि अपने रैचेट स्पिनर में लगता है, इजीली फिट हो जाता है। और इसके कुछ एक्सटेंशन बार्स है, ये रहे सारे। और एलन की भी दी हुई है। वैसे देखने जाओ तो गाइस ये प्रोडक्ट वैल्यू फॉर मनी है। और गाइस वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।